अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान वीला की तरफ से खुशामदीद। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की रहमतें नेमतें बरकतें समेट रहे होंगे। इस टाइम मैं छत पे खड़ा हूँ और कल बारिश हुई है, तो उसके बाद मौसम बड़ा खुशगवार हो गया। आज धूप देखें, बड़ी ज़बरदस्त निकली हुई है। ये मेरी बैक साइड पे आप देख सकते हैं, सूरज की किरणें पड़ रही हैं और कितना ज़बरदस्त नज़ारा है। दिन डूबने में तकरीबन दिन डूबने में 1 घंटा बाकी है और देखें अभी सूरज कितना ज़बरदस्त लग रहा है। आज बड़ा सनी डे था, बहुत ही ज़बरदस्त और खुशगवार दिन हो गया बारिश के बाद। आज इस तरह के मौसम के बाद जब बारिश होती है तो इस तरह धूप निकलती है ना, स्पेशली सर्दी में, तो बड़ा मज़ा आता है। बहुत एंजॉय करने का बहुत मज़ा आता है। देखें सूरज अभी भी 1 घंटा रह गया, लेकिन फिर भी अच्छी धूप निकली हुई है। सनी डे है आज, बहुत ही ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत नज़ारे हैं। मैं छत पे खड़ा हूँ और देखें, मैंने कहा सामीन को भी जो मौसम के नज़ारे में दिखाऊँ। काइंडली हमारे चैनल पाकिस्तान वीलॉग को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हम इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। तो ये देखें जनाब, मौसम के नज़ारे बहुत ही ज़बरदस्त हैं। इस तरह बहुत अच्छा लगता है मुझे। तो इस तरह जब बारिश होती है ना, तो उसके बाद जब इस तरह सनी डे होता है, स्पेशली सर्दियों में। आज बड़ा क्लियर और साफ़ दिन निकला हुआ था, सूरज बड़ा साफ़ था, क्लियर दिन था, बहुत ज़बरदस्त जनाब। ये देखें, ये देखिए जनाब, साथ हवा भी चल रही है, लेकिन बड़ा अच्छा मौसम हुआ है। उम्मीद है कि शाम को फिर सर्दी हो जाएगी ज़्यादा। अभी तो उतनी नहीं है, लेकिन अभी सर्दी की शुरुआत हो चुकी है। स्वेटर, जर्सियाँ वगैरह लोगों ने निकाल ली हैं, चादरें वगैरह। ये सर्दियों की पहली बारिश थी। काफ़ी बारिश हो गई है और अभी सर्दी आ गई है, सर्दी आ चुकी है। और सामीन, आपको भी अभी कैसा लगा ये नया मौसम? सर्दी की नई नई शुरुआत है, इसमें ज़रा केयर कीजिएगा और जल्दी ठंड लग जाती है इंसान को। सर्दी जब शुरुआत सर्दी की होती है ना, तो उसमें ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है। और पहले नॉर्मली स्वेटर जर्सियाँ नहीं पहने होते, तो अचानक जब सर्दी आती है तो फिर ठंड लग जाती है। तो नाज़रीन, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ रहने का। तो काइंडली हमारे चैनल पाकिस्तान व्लॉग को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। अपने मेज़बान खुर्रम नसीर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।